तुम रास्ते में पत्थर बनो पर मैं तुमसे रुका था क्या? और हमसे सीखकर हमें ही हराने की बातें, वाह। अरे बेटा कोई सस्ता नशा फूका था क्या? उसने कहा पीछा तो नहीं करोगे, मैंने कहा पलट के भी नहीं देखूंगा। उसने कहा इतना घमंड, मैंने कहा इज्जत, वो भी खुद की। दिल और नजरों से उतर गए, क्या फर्क पड़ता है वो किधर गए।